माता भी थोड़ा एक फेंक दे वैसे। ये है हमारे कैपर मोर। एक है मोर, एक है मोरनी। और ये देखिए इनके इतने लंबे लंबे पर और ये देखिए कितने प्यारे लग रहे हैं। हेलो मोर का घास ही खाते हैं। देखो कबक को डाल दिया, कबक को डाल दिया। मारो आजा चलो। हाँ इसके ऊपर खड़ी हो, लटक इसके ऊपर। खाने के लिए छोटा छोटा आटा बना रही हूँ। छोटे छोटे साड़ी बना लो। एक मोर के लिए बड़ा, जल्दी से डाल भी दे आप। ये हमारे प्यार तोते, ये जो हमने नए लिए हैं। ये बातें भी करता है, ये कहता है मियाँ मिट्टू चोरी करनी है। और ये हमारे प्लांट्स है और ये हमारे तोते हैं। ये हमारे खुमरे हैं और ये जो रोज अल्लाहू अल्लाहू करते हैं। हमारा घर चिड़ियाघर लग रहा है। तोते, मोर, खुमरे, सारा कुछ। मिलते हैं अगली वीडियो में। बाय बाय।